अरे बाप रे, क्या मार्केट में कोई ऐसी भी जैकेट आ चुकी है जिस पर पानी डालने से वह कीचड़ में बदल जाती है? लेकिन इस बंदे को वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता, तो यह बंदा तुरंत इस जैकेट को ऑर्डर कर देता है। फिर जैकेट आने के बाद उसकी अच्छी तरह से अनबॉक्सिंग करता है और उसे अपने शरीर पर पहन लेता है। क्या सच में इस जैकेट पर पानी डालने से कीचड़ में बदल जाएगी? लेकिन उसे देखने से पहले एक तरफ है शुद्ध पानी और दूसरी तरफ है शराब। तो आप लोग किसे पीना पसंद करोगे? मेरी तरह पानी पीने वाले लोग ही इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ देखो, इस तरह से वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके रिमिक्स वाले पर क्लिक करके ग्रीन स्क्रीन पर प्रेस करेंगे तो कुछ इस तरह मैजिक होगा जो देखने में बहुत अच्छा लगता है।